आज मैं आया था अमन का रूम सोने के लिए क्योंकि मेरे रूममेट चले गए सारे घर और मैं ट्यूशन के लिए जब बाहर निकला तो देख रहा था यार ठंडी में बारिश हो रही है, वो भी भयानक। तभी सर का मैसेज आया कि बारिश के कारण सभी ट्यूशन बंद कर दी गई है। तो मैं वेट कर रहा था बारिश कम होने की ताकि मैं अपने रूम जा सकूं। थोड़ी देर में बारिश कम हो गई थी और मैं रूम के लिए निकल चुका था। बारिश के कारण ठंड और बढ़ चुकी थी तो मेरी हालत खराब हो चुकी थी। और यहाँ पे देखो यार बारिश के कारण रास्ता तालाब बन चुका है। जैसे तैसे करके मैं रूम पहुंचा और यहाँ पे मैं पूरा भीग चुका था तो मैंने कपड़े बदले और मुझे लग चुकी थी बहुत जोरों से भूख, क्योंकि मैं रूम में अकेला हूँ तो खाना मुझे बनाना पड़ेगा। तो मैं चला खाना बनाने। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले ब्लॉग में।